नमस्कार, मैं राखी रॉय और आप देख रहे हैं सिटी हलचल न्यूज। बोकारो स्टील प्लांट में एक बार फिर से हादसा हुआ है। कैपिटल रिपेयर करने के दौरान ठेका मजदूर की बोकारो जनरल अस्पताल में मौके पर ही मौत हो गई। परिजन और सहयोगी मृतक की पत्नी को ऑफर लेटर सहित अन्य सुविधा देने की मांग कर रहे हैं। यह घटना ब्लास्ट फर्नेस के तारपीड़ो रिपेयर शॉप में तारपीड़ो क्रमांक 1 के कैपिटल दौरान सीलिंग पतला होने के कारण रोप टूटा और पूरी तरह मॉल के नीचे आ गया। मृतक ठेका मजदूर ब्रिजमोहन कंस्ट्रक्शन में काम करता था, जिसका नाम सिंह जोगी शर्मा है। इस घटना के बाद मृतक के परिजन और मजदूर ने प्रबंधन पर दबाव बनाते हुए जल्द से जल्द ऑफर लेटर देने की मांग की है। इसी हादसे की जानकारी मिलने के बाद झारखंड मुक्ति मोर्चा और भाजपा के नेता मौके पर पहुंचते हैं और प्रबंधन से वार्ता शुरू करते हैं। नेताओं ने बताया कि जल्द ऑफर लेटर देने की प्रक्रिया शुरू की जा चुकी है। ठेका मजदूर के परिजनों को सभी मुआवजा भी दिया जाएगा। बोकारो स्टील प्लांट में हो रहे लगातार हादसे पर सवाल खड़ा हो रहा है। घटना के बाद घायल मजदूर को बोकारो जनरल अस्पताल ले जाया गया, जहां चिकित्सकों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। आगे की जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहें। सिटी हलचल न्यूज को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। हुआ ये था कि सीलिंग पतला था, वो काम कर रहे थे, ऊपर से रोप टूटा, माल उनको लग गया और जता गए। वो ये घटना कहाँ पे हुई है? टारपीडो में हुआ है, कैपिटल रिपेयर के। कहाँ? बोकारो स्टील प्लांट। बोकारो स्टील प्लांट में। आप लोग मतलब किस कंपनी के अंतर्गत काम करते हैं? ब्रिजमोहन कंस्ट्रक्शन, कैपिटल रिपेयर। और जिनके साथ दुर्घटना हुई उनका क्या नाम है? सिंह जोगी शर्मा जी। हाँ, तब फिर वो लेके आए यहाँ, उनको सांस चल रहा था, फिर यहाँ के डेथ कर गए। अच्छा, कोई आया था अधिकारी? कोई अधिकारी अभी तक नहीं आया हुआ। क्या मांग है आपको? नौकरी चाहिए और जो ऑफर लेटर आएगा वो। जी, जैसे इस घटना का सूचना हम लोग माननीय सांसद महोदय को दिए, सांसद महोदय तुरंत त्वरित गति से आप बात डायरेक्टर इंचार्ज से किए और डायरेक्टर इंचार्ज उनके लोगों को, उनके वाइफ को नौकरी देने के लिए तैयार हो गए हैं। ऑफ़र लेटर टाइप भी हो रहा है और आधा से एक घंटा में उनको ऑफ़र लेटर दे दिया जाएगा। माननीय सांसद महोदय के द्वारा सूचना प्राप्त हुई श्याम गुप्ता जी को, और श्याम गुप्ता जी से मुझे सूचना प्राप्त हुई, और दिनेश भैया भी साथ में हम लोग हैं, तीनों आदमी सांसद प्रतिनिधि। हम लोगों को सूचना मिली कि कैपिटल रिपेयर जहां होता है, कैपिटल रिपेयर हो रहा था, रेपिडो जगह है कोई इस्पात संयंत्र के अंदर, और वहां पे जो लेडल लेके जाता है क्रेन, उसका वायर जो था बहुत पतला था। उसके टूटने के चलते ये नीचे कार्य करा रहे थे और उनके ऊपर ही वो गिर गया और इससे दब के इनकी वहाँ पर जो है दुर्घटना हो गई। और वहाँ से प्लांट मेडिकल से जब यहाँ पर आए तो इनको मृत घोषित कर दिया गया। माननीय सांसद जी का साफ कहना है कि सेल मैनेजमेंट को नौकरी देना होगा। जब तक ऑफ़र लेटर नहीं मिलेगा हम लोग न लाश उठने देंगे, और इनको सेल का ऑफ़र लेटर जल्द से जल्द प्राप्त कराना होगा सेल के द्वारा। यही हम लोगों की मांग है। ये घटना का जानकारी तकरीबन 5:30 बजे किसी के माध्यम से मेरे को मिला कि सेल में रेपिडो बोल के कोई BSL प्लांट में एक एरिया है, वहाँ एक कर्मचारी दुर्घटनाग्रस्त हुआ है, जिसको BGH में लाया जा रहा है। सांसद जी के माध्यम से हम लोग को खबर हुआ, सांसद जुलू महतो जी के निर्देश के अनुसार, कि आप लोग जाइए, इसको देखिए क्या स्थिति, वास्तु स्थिति है। यहाँ आने के बाद पता चला कि कर्मचारी का देहांत हो गया है, गंभीर रूप से चोट लगा था उनको कार्य करते हुए। अभी हम लोग का यही मांग है कि इसको तत्काल तुरंत उनके परिवार को एक नियोजन मिले, और जो भी खर्च हो इनका कार्य क्रिया में वो कॉन्ट्रैक्टर उसको वहन करे। काम के दरमियान में वो क्रान से माल उठा रहे थे, उसी पीरियड में जो है सीलिंग टूटने के कारण वो इंजर्ड हुए और बहुत गंभीर रूप से जो इंजर्ड हुए, जिसके कारण उनका मृत्यु हो गया है। अभी हम लोगों को सूचना मिला है तो हम लोग BGH पहुँचे हुए हैं, और चूँकि परिवार को जो लाभ मिलना चाहिए उस पर जो है हम लोग पहल कर रहे हैं, नियोजन के लिए पहल कर रहे हैं। ऑफ़र लेटर तो मिलना ही है, चूँकि स्पॉट डेथ है
और अंदर का हॉस्पिटल में भी ट्रीटमेंट हुआ है और उसके बाद यहाँ लाया गया। तो अपने आसपास की खबरों को देखने के लिए सिटी हलचल पेज को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक अवश्य करें।